तो गैस हमारे बजरे तोते ने अंडे दिए हैं। 1 मन हो गया हमने जो है ना मड पे लगाए हुए। आज देखते हैं कि किसमें बच्चा है या नहीं है। और हमने आज न्यू बर्ड भी लेकर आया है, बहुत ही खूबसूरत शक्ल रंग है उसका। हम अंदर आ चुके हैं अभी। तो तुम लोग को दिखाते हैं अपने बजरी पेट्स की ब्रीडिंग। माशाल्लाह इसमें 2 अंडे हैं और इसमें माशाल्लाह 3 अंडे हैं। ये जो 2 मटके दिख रहे हैं ये हाल है, इसमें भी अभी मादी जा रही है लेकिन अंडे नहीं दिए। इसमें रेड की फीमेल है और मेल नहीं। हाँ, ये भी मटकी हाल ही है लगभग। ये सब मटकी हाल ही हैं अभी। इसमें ये इसमें माशाल्लाह 4 अंडे दिए। इसके पहली बार ब्रीडिंग है और इसमें माशाल्लाह 6 अंडे हैं। ये भी हाल ही है, ये भी यार इसमें मादी जाती थी लेकिन अंडे नहीं दिया अभी तक। इसमें अंडे थे लेकिन तोड़ दी। ये भी हाल है माशाल्लाह। इसमें 6 अंडे हैं, 5 अंडे थे, 6 अंडे हैं और इसमें अभी तक अंडे नहीं आए हैं। इधर देखते हैं कई चिक्स आए हैं, मैंने आवाज़ सुनी है। हाँ माशाल्लाह इसमें चिक्स आए हैं। इस मादी की पहली ब्रीडिंग है और 1 चिक्स आया, 5 अंडे बाकी है और इसमें भी 2 अंडे है। ये बर्ड है, ये कॉलोनी है, बहुत बड़ी कॉलोनी है। 1 साल से मैं बर्ड पा रहा हूँ।